सबसे पहले ये आवाज़ चेक करें। तो दोस्तों अब इंजन के अंदर ऑयल इसका चेक करेंगे, इसकी एयर गेज को खोलेंगे, खोलने के बाद हम चेक करेंगे इस बाइक में इंजन ऑयल खत्म हो चुका था, जिसकी वजह से इंजन में से आवाज़ पैदा हो चुकी है। टैपर्ड कवर को हमने उठाया, उठाने के बाद ये देखें ये टैपर्ड पट्टी एक साइड से टूट चुकी है ऑयल ना मिलने की वजह से। ये देखें बिल्कुल खुशक आपको नज़र आ रही होगी। तो ये स्टूडेंट बच्चे जो इस्तेमाल करते हैं उनको पता नहीं होता हमने टाइम पर अपनी बाइक का काम करवाना है। तो ये इंजन ऑयल लीक होने की वजह से ऑयल ख़त्म हो चुका था, जिसकी वजह से इंजन में से आवाज़ें पैदा हो चुकी थी। ये देखें बिल्कुल ऑयल ख़त्म हो चुका है। तो अब हमने इसकी टैपर्ड पट्टी को खोलना है। खोलने के बाद इसके नीचे वाले हिस्से में कुछ राड लगे होते हैं, वो भी मैं आपको चेक करवाना चाहूँगा। तो असल मकसद ये था हमारा वीडियो बनाने का। जो भी 125 बाइक यूज़ करते हैं तो हल्की फुल्की जब भी इंजन में से आवाज़ पैदा हो तो आपको चाहिए फ़ौरी आप अपनी बाइक के रिपेयरिंग करवाएं या मैकेनिक को चेक करवाएं या इंजन ऑयल की चेकिंग करवाएं। तो जब भी ऑयल की लीकेज पैदा हो तो उसको फ़ौरी दुरुस्त करवाएं। इस बाइक की लीकेज होने की वजह से इंजन में से ऑयल ख़त्म हो चुका था, तो जिसकी वजह से ये देखें ये टैपर्ड पट्टी इसकी एक साइड से टूट चुकी है। तो इसके पुश राड भी खराब हो चुके हैं, वो भी मैं आपको चेक करवाऊंगा। ये देखें एक साइड पर ये बिल्कुल खुशक चलने की वजह से हुई आवाज़ें इसकी आपने वीडियो के स्टार्ट में चेक की होंगी। तो इसको अब हम तब्दील करेंगे। उससे पहले मैं आपको पुश राड भी आपको चेक करवाना चाहूँगा। बिल्कुल खुशक होने की वजह से यहाँ पर ऑयल मिला नहीं है, इंजन में से ऑयल जब ख़त्म हो चुका था। तो फिल वक्त ये दो पार्ट्स हम तब्दील करेंगे। इसके बाद हम बाइक को स्टार्ट करेंगे। ऑयल डालने के बाद स्टार्ट करने के बाद हम इसका रिज़ल्ट चेक करेंगे। अगर बाइक में धुआं हो तब हमने इसके हेड सिलेंडर को खोल लेना है, रिंग पिस्टन का काम होगा, उसके अलावा केम गरारी का भी काम होगा। लेकिन फिल वक्त हमने ये टैपर्ड पट्टी को नया लगाएंगे। ये नए लगाई है हमने। तो ये देखें ये पुराने वाली भी आप खुद ही चेक कर सकते हैं। तो इसी तरह पुश राड भी हम इस बाइक में नए लगाएंगे, जबकि बेहतरीन पुश राड की फिटिंग हुई थी। इसके अंदर गोली वाले पहले भी पुश राड चल चुके थे, तो सेम उसी क्वालिटी के हमने दोबारा इसमें इंस्टॉल करने हैं। आगे से ये ख़राब हो चुके हैं, तो इसकी आवाज़ बंद करने के लिए हमने ये दो चीज़ों का इस्तेमाल करना है। होंडा CG 125 बाइक यूज़ करने वाले अक्सर बाइक में जब ऑयल ख़त्म होता है तो ऐसे मसलों का सामना करना पड़ता है। अब हमने पुश राड की फिटिंग करनी है। फिटिंग करने के बाद हम इसके ऊपर टैपर्ड पट्टी को लगाएंगे। तो इसके 3 अदद बोल्ट लगे होते हैं, उसको टाइट करेंगे। उसके बाद हम टैपर्ड एडजस्ट करेंगे, फिर इंजन में ऑयल डालेंगे, इसके ऑयल पंप को भी चेक करेंगे। तो दोस्तों आप हमेशा अपनी बाइक में ओरिजिनल पार्ट्स का इस्तेमाल करें, अच्छे पार्ट्स का इस्तेमाल करें, अच्छे मैकेनिक के पास जाएं अपनी बाइक का काम करवाने के लिए। लोकल मैकेनिक से आप काम हमेशा ना करवाएं। तो इंजन का हमेशा ख्याल रखें, इसके ऑयल को टाइम पर तब्दील करवाएं। इसके पुश राड की भी फिटिंग हो चुकी है तकरीबन। इसकी टैपर्ड पट्टी को भी हम लगा चुके हैं। अब हम यहाँ पर इसके बोल्ट को टाइट करेंगे। टाइट करने के बाद हमने जो टैपर्ड एडजस्ट करने हैं, यो इसका फिलर गेज का हम इस्तेमाल करेंगे। 0.5 पर हमने इस बाइक के टैपर्ड को एडजस्ट करना है। फिर हमने किकें लगानी है। किकें लगाने के बाद दोबारा हम इस बाइक के टैपर्ड को एडजस्ट करेंगे। फिल वक्त हमने सिर्फ और सिर्फ इसकी आवाज़ बंद करने के लिए ये दो चीज़ों का इस्तेमाल किया है। आगे वाला मरला क्या है ये हम स्टार्ट करने के बाद ही आपको चेक करके बताएंगे। कस्टमर ने भी हमें सिर्फ इसकी आवाज़ बंद करने को कहा है, तो इसलिए जो सा ये ज़रूरी काम था इसका, हमने उसके मुताबिक इसकी फिटिंग की है। ये देखिए फिलर गेज का इस्तेमाल करेंगे। इस तरीके से फिलर गेज इसके टैपर्ड के नीचे से गुजारेंगे। गुजारते वक्त इसकी एडजस्टमेंट इस तरीके से होनी चाहिए। तो हाथ के साथ अंदाजे के साथ टैपर्ड बिल्कुल ठीक नहीं होते, तो इसलिए हमने इस बाइक में फिलर गेज का इस्तेमाल किया। ये देखिए हमने इसमें किकें लगानी है। यहाँ पर ऑयल का भी इस्तेमाल करेंगे। हल्का हल्का ऑयल हम टैपर्ड पट्टी के ऊपर लगा देंगे। तो यहाँ ऑयल पंप का ऑयल चेक करेंगे। अगर ऑयल ऊपर आ चुका है तभी इसकी फिटिंग करेंगे हम। ये देखें ऑयल इसका ऊपर आ चुका है। इसके बाद इसकी भी चेकिंग करनी होती है कि ऑयल को हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, नीचे की तरफ भी जाना चाहिए। अगर ऑयल यहाँ पर रुका रहेगा तब भी ऑयल पंप का मसला होगा। तो ये टैपर्ड के अंदर ये सप्लाई होती है ऑयल की, इसकी भी हम चेक करेंगे। हवा के साथ इसके प्रेशर लगाएंगे। ये देखें ये कचरा आपको नज़र आ रहा होगा, इसको अच्छे तरीके से वॉश करेंगे। यहाँ से ऑयल निकलता है तो टैपर्ड पट्टी के ऊपर इसकी बार लगती है,
तो पेट्रोल के साथ अच्छे तरीके से हमने वॉश किया है, हवा के साथ भी इसके अंदर प्रेशर लगाएंगे। अब हम इसकी चेकिंग करेंगे। क्या ये 3 गुण से सुराख आपको नज़र आ रहे हैं? ये खुल चुके हैं। अगर इसमें से एक भी सुराख बंद होगा तब दोबारा आपकी बाइक में इंजन में से आवाज़ें आने शुरू हो सकती हैं। तो ये देखिए ऑयल गन से हम इसके अंदर ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद ये 3 सुराख के अंदर से ऑयल गुजरना चाहिए। तो ये ओके हो चुका है, 100% हो चुका है। अब हम इसके टैपर कवर को लगा देंगे। स्टार्ट करने के बाद आपको इसकी आवाज़ चेक करवाएंगे। तो भाई आप अपनी बाइक इंजन को सेफ रखें, वरना आपकी बाइक का बेड़ा गर्क हो सकता है। साउंड चेक करें। अब साउंड चेक करने के बाद सलेंसर के पास हम कैमरे को ले जाएंगे, इसका धुआं चेक करेंगे। आवाज़ इसकी बंद हो चुकी है। स्टार्ट करने के बाद एक्सीलेटर हमने ज़्यादा नहीं देनी, क्योंकि अभी ऑयल पूरा इंजन में चला नहीं होता, कुछ सेकंड लगेंगे।